दोस्तों ये है बोट का क्राउन बटन वाला वेव इन्फिनिटी स्मार्ट वॉच। और इस वॉच को चाहे तो पानी में डुबो लो या अपनी मासूका से बात कर लो, ये दोनों में आपका साथ देगी। इसके अलावा ये सारे फीचर आते हैं, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इसके अलावा ये सारी चीजें बॉक्स में मिल जाएंगी, एक यूजर मैनुअल, ये थैंक यू कार्ड और ये बोट के 3-4 स्टिकर्स, पुस्तकें एंड एक चार्जिंग केबल। इसके अलावा आप इसके क्राउन बटन को रोटेट करोगे तो इसके वॉच फेसेस इजीली चेंज कर सकते हो। इस वॉच की फुल डिटेल वीडियो चैनल पे है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप चेकआउट कर सकते हो।